दोस्तों, ये लड़की लॉलीपॉप को खाते हुए जा रही होती है, तभी ये लड़का लड़की से टकरा जाता है और लॉलीपॉप नीचे गिर के गंदा हो जाता है। तभी लड़की तुरंत ही लड़के को आवाज देकर बोलती है कि रुको। उसके बाद लड़का पीछे देखकर जोर जोर से हंसने लगता है, तो लड़की जल्दी से टॉय वाली बंदूक को निकाल लेती है। फिर लड़का भी बंदूक को निकाल लेता है। उसके बाद लड़की छोटी बंदूक को फेंक देती है और बड़ी बंदूक को निकाल लेती है। तभी लड़का उससे भी बड़ी बंदूक को निकाल लेता है। तभी ये देखकर लड़की हंसने लगती है। उसके बाद लड़की सीटी बजाकर जो खतरनाक चीज मंगाती है ना, वो देखकर तो आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले आप दूध और शराब में से क्या पीना पसंद करेंगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। याद रहे, ये काम सिर्फ वही करेगा जो दूध को पसंद करता है, कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूर रहें। तभी ये भूत सबसे बड़ी बंदूक को ले आता है। तभी लड़की बड़ी वाली बंदूक को भूत से लेकर लड़के के ऊपर चलाने लगती है।